गाइस काम ख़त्म होने को आया है, सिर्फ एक लाइन बचा है अभी। मैं लगा था सुबह 10 बजे, ये आखिरी लाइन बची है। अभी बज रहे हैं 12 बजने वाले हैं। बैठा भी नहीं हूँ, सी काम ही करे जा रहा हूँ। और अभी ये बस ये वाली आखिरी लाइन बची है। अगर आप लोग भी मेरी तरह ऐसे हार्ड वर्क काम करते हो तो कमेंट में यस ज़रूर लिखना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। बाकी वहाँ से दिखा देता हूँ उनको। ये देखो, ये इतना लाइन मैंने अकेले कर दिया हूँ 12 बजे तक में। अब ये वाली आखिरी लाइन बची है।